दोस्तों ये लड़की बस में जा रही होती है, तब कुछ दरिंदे इसको छेड़ने लगते हैं, टच करने लगते हैं। तो इस लड़की को गुस्सा आ जाता है और वह बोलती है एक बार आप आगे आ जाएंगे। तभी वह लड़का बोलता है क्या हुआ मैडम। तभी वह लड़की बोलती है कि अगले किसी बस स्टैंड पर उतर जाते हैं और अच्छा सा मंदिर देखकर शादी कर लेते हैं। तो वह लड़का शर्मिंदा हो जाता है और लड़की बोलती है मुझे तुम्हारी हरकत बहुत अच्छी लगी, मुझे 2 जोड़ी कपड़े चाहिए और 2 वक्त का खाना चाहिए बस। तो वह लड़का बोलता है ये मैं नहीं कर सकता। तो वह लड़की बोलती है ऑफिस में लोगों की गंदी नज़रों से सहन करो और बस में तुम जैसे लोगों की गंदी नज़रों को सहन करो। लड़की रोते रोते बोलती है हमें हमारी ज़िंदगी जीने दो, हमारा घर से बाहर निकलना बंद मत कराओ। तो यह लड़का लड़की से सॉरी बोलता है। उसके बाद आप तिरंगे का थोड़ा सा भी सम्मान करते हैं। तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट में जैन जरूर से लिख देना। तब वहाँ पर दूसरा आदमी आता है, इस लड़के को लेके जाता है। तब यह लड़की रोने लगती है। तो यह आदमी इस लड़के को धक्के मारकर बस से निकाल देता है और बस को लेके चला जाता है।